हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज का हम लोग डे उठते हैं, हम लोग चूज़ों को जो है ना सुबह ही सुबह उठ के पहले तो हम लोग खोल लेते हैं अपने मास्टर गेज के अंदर। जैसे हम मास्टर गेज के अंदर खोलते हैं तो ये बहुत ज़्यादा खुशी से भाग रहे होते हैं। उसके बाद हम ये हेल्थ चेक करते हैं, माशाल्लाह इनकी हेल्थ भी सही होती है। उसके बाद हम ये कबूतर का जो बच्चा था हमारा, माशाल्लाह इतना प्यारा लग रहा है और ये उड़ान के कबूतरों मेरे लिए बहुत अच्छा तैयार होगा। उसके बाद फिर हमने अपने सारे बर्ड्स को देखते हैं, सारे बर्ड्स हमारे अच्छे सही होते हैं, हेल्दी होते हैं माशाल्लाह। उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे बच्चे चूजे कबूतर को डरा रहे हैं, मानो चूजों को आके डरा रहे हैं। उसके बाद तीन हमारा बच्चा जल्दी से आ जाके बैठ जाते हैं। कबूतर होते हैं हमारे लगता है चूजों को इतने अजीब तरीके से देखा होता है जैसे कभी देखा नहीं होता। उसके बाद ये वाला लगता है थोड़ा हमारा जो कंधे पे बैठता है और एक तो मेरे कंधे पे आके बैठ जाता है। इतना प्यारा लग रहा है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे मेरी जान जहर ताकि है आपको मज़े अपडेट्स पता लगे हमारे चूजों की। उसके बाद हमारे बर्थडे को दौड़ ले देते हैं।